माँओं को एक मशवरा है, जब बेटियां अपने घर में देर से सुबह नींद से उठे तो इनको जल्दी ना जगाएं, इनको सो लेने दें। इसलिए सो लेने दें, क्या पता शादी के बाद ससुराल में उनकी मसरूफियात की वजह से इनको वो चैन और सुकून की नींद नसीब हो या नहीं। तो मेरा तो यही मशवरा है, जब तक बेटी आपके घर में है, आपकी अमानत है, तो आप उसको बिल्कुल अपनी परियों की तरह, शहज़ादियों की तरह देर से उठे तो उठने दें, थोड़ा नखरा बर्दाश्त करने दें। क्योंकि बेटियां जो है ना, जब तक माँ के घर पे होती है, तब तक तो वो मलका और राजरानी की तरह रहती है। मगर नसीब नसीब की बात है, क्या पता ससुराल में उसको वो सुकून और वो परियों वाला माहौल और मोहब्बत मिले या ना मिले। इस बात पे ज़रूर गौर कीजिएगा। ये तमाम माँओं के लिए है।